नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल साहू मेडिकल गांव में। आज मैं आपको गीली खांसी के बारे में जानकारी दूंगा। किस व्यक्ति को गीली खांसी हो तो मुख्यतः प्रयोग में लाई जाती है वो है लियोसल्बुटामॉल। बहुत ही ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है। जब भी किसी को खांसी होता है, गीली खांसी, दवाई खरीदने चाहते हैं तो उसको लियोसल्बुटामॉल का ही दवाई मिलेगा। अलग अलग कंपनी के अलग अलग ब्रांड की दवाइयाँ उपलब्ध है। मेनली कॉमन सिरप है अस्थाकाइंड एलएस सिरप, जिसे डॉक्टर द्वारा गीली खांसी में बहुत ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है और पेशेंट को म्यूकोलाइट एजेंट ब्रोंकोडायलेटर दिया जाता है। जो बहुत ज़्यादा चलने में होती है वो है अस्थाकाइंड एलएस सिरप। देखिए, अब आपको मैं इसका सिम्टम बता देता हूँ गीली खांसी का। गीली खांसी का होना, चेस्ट कफ का होना, खांसने पर बलगम निकलना, गला का बजना इत्यादि सिम्टम दिखाई देता है। अब जान लेते हैं कि गीली खांसी में इसका इलाज में कौन कौन सा दवाई दिया जाता है। तो अस्थाकाइंड एलएस सिरप जो है मेनली दिया जाता है। मार्केट में और बहुत सारे कंपनी की दवाइयाँ उपलब्ध है और ये शुगर फ्री होता है। और अस्थाकाइंड एलएस जो है वो मेनली स्टार मैनकाइंड द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। ब्रोंकोडायलेटर म्यूकोलाइट 100 ml का ये सिरप होता है। इसका कंपोजिशन देखिए, लियोसल्बुटामॉल सल्फेट 1 mg, एम्ब्रोक्सिल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, है ना। वहाँ पे देखो, लियोसल्बुटामॉल 1 mg, एम्ब्रोक्सिल 30 mg, गुइफेंसिन 50 mg। ये इसका कंपोजिशन है दवाई का। इसका एमआरपी की बात करें तो 108 रुपये के आसपास इसका एमआरपी है। अभी इसका नीचे में देखिए मैनकाइंड कंपनी का लोगो ये चमक रहा है ऊपर से। बहुत ही अच्छा दवाई है ये अस्थाकाइंड एलएस सिरप। शुगर फ्री दवाई है। शुगर वालों को भी ये आसानी से इसको पी सकते हैं। इससे शुगर बढ़ने की कोई चांसेस नहीं होगी। और कोला फ्लेवर में है ये जो सिरप है, वो बहुत ही बढ़िया सिरप है। तो आज का वीडियो कैसा लगा? मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद।